Go. बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 2 दिन पर राज्य में टाइम टाइम खरा एसबू जिला को घन कुहुड़ नहीं हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन पुणी आग को आसूची वर्षा ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज आसंता 2 दिन पर राज्य में हो टाइम टाइम खरा अभ्यंतरण ओडिशा अपेक्षा उपकूल ओडिशार अधिक बढ़िबा पारद स्वाभाविक ठार 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइब तापमात्रा आज राज्यर अधिकांश सहर में तापमात्रा बढ़ी किसी स्थान में गरम अनुभूत होइछे आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में पाग मुख्यतः शुखला रहा सहित तापमात्रा वृद्धि बोली पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सेबले तापमात्रा वृद्धि सहित आसंता 2 दिन पर्यंत अस्तव्यस्त कर घन कुहुड़ी आज राति 2टारू काली सकाळ 9टा पर्यंत घन कुहुड़ी नहीं 12 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि विभाग विशेषकर बालेश्वर पुरी भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा जाजपुर केन्दुझर अनुगुल ढेंकानाल नयगढ़ और गंजाम जिला को सतर्कता जारी कर आसंता काली मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर और गंजाम को घन कुहुड़ी नहीं येलो अलर्ट जारी करिछि विभाग एसबू जिले में 50 मीटर कम रहिबो दृश्यमान क्षमता किसी स्थान में जीरो भिजिबिलिटी अनुभूत होगा नहीं सतर्कता सूचना जारी कर गत 24 घंटा मध्य पारलाखेमुंडी सर्वाधिक 34 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर राउरकेला सर्वनिम्न 8.2 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होईछे देश में घन कुहुड़ी तालिकार पारादीप गोपालपुर पुरी में जीरो भिजिबिलिटी रही भुवनेश्वर विमान बंदर भी आज 100 मीटर रही दृश्यमान क्षमता सेपटे आगक पुणी वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर आगक घड़घड़ी सहित वज्रपात वर्षा हो पारे पाणीपाग विभाग।